एवरीवन, मैं हूँ रानी रत्ना एंड वेलकम टू माय चैनल किड्स केयर एंड फन। आज मेरे चैनल पे हम लोग बात करने वाले हैं एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम, सर्दी खांसी और बुखार। मैं तो जितने पेरेंट्स को जानती हूँ सभी के सभी परेशान रहते हैं अपने बच्चों को, उनको आए दिन सर्दी खांसी बुखार होती ही रहती है। और आप लोग भी ज़रूर ही ये सब प्रॉब्लम ज़रूर फेस करते होंगे। छोटी छोटी बातों में थोड़ा सा मौसम चेंज हुआ, थोड़ा सा बच्चे ने कुछ आइसक्रीम खा लिया, थोड़ा सा बच्चे ने शाम को पानी में खेल लिया, थोड़ा पानी में भीग गया, थोड़ा कुछ फ्रिज से निकाल के खा लिया, मतलब बहुत ही छोटे छोटे रीज़न और फट से सर्दी खांसी बुखार। और मौसम चेंज तो मतलब आजकल में भी ग्लोबल वार्मिंग के वजह से मौसम चेंज बहुत ही ज़्यादा होता है। और मैं बैंगलोर में रहती हूँ तो यहाँ पे तो हमेशा ही हवा चलती रहती है, ठंडी हवा हमेशा चलती रहती है, जिसकी वजह से मैं देखती हूँ कि जब भी मेरे बच्चे को सर्दी खांसी बुखार रही है और मैं गई हूँ तो हमेशा हॉस्पिटल में भीड़ लगी है। और हमेशा डॉक्टर्स यही कहेंगे, अरे अभी के सीज़न में तो ऐसा ही चलता है, ऐसा ही है, सभी को सर्दी खांसी बुखार होना बहुत ही नॉर्मल बात है। तो यहाँ पे हमेशा ही ऐसा होते रहता है और मेरे बच्चों को भी हमेशा होते रहता था। थैंक गॉड, बाई गॉड ग्रेस, टचवुड, अब ऐसा प्रॉब्लम नहीं है। और ये सभी चीज़ों को मैंने कैसे क्योर किया, कैसे मैंने ठीक किया और अब मैं कितनी रिलैक्स्ड हूँ इस वजह से, वो मैं ही जानती हूँ। इसलिए मैं आप सभी के साथ भी अपना नॉलेज, अपना एक्सपीरियंस और अपना इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहती थी। तो आज हम इसी चीज़ के बारे में बात करेंगे। पहले मैं आपको बताऊंगी क्या प्रॉब्लम्स हो रहे थे मुझे, क्यों हो रहे थे, और फिर कैसे मैंने होम रेमेडीज से अपने बच्चे की सर्दी खांसी बुखार को ठीक किया। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ओके, लेकिन शुरू करने से पहले मैं आप सभी से ये रिक्वेस्ट करूंगी कि प्लीज़, क्योंकि मेरा चैनल नया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए। मैं बहुत रिसर्च करती हूँ, बहुत चीज़ों के बारे में पता करती हूँ। मेरा जॉब भी, मैं वर्किंग हूँ और मेरा जॉब भी रिसर्च बेस्ड ही है। तो रिसर्च करना मेरा रेगुलर काम है। तो और एज इंफॉर्मेशन गेन करने के पॉइंट ऑफ व्यू से भी मैं हमेशा अपने बच्चे के लिए या बाकी चीज़ों के बारे में बहुत कुछ पता करती रहती थी कि कैसे क्या ठीक करें। हम यहाँ पे अकेले रहते हैं, अपने बच्चों को रेज करते हैं, तो बहुत सारी चीज़ें हमें पता नहीं होती हैं। क्या बाबू, आ जाइए। मैं, देखिए मेरा बाबू सो के उठ के आ गया है, बाबू भी हाई कर देगा। तो यहाँ हाई कर दीजिए बाबू। सो के उठ गए ठीक से। तो मैं सबको बता रही हूँ कि कैसे आपका बहुत ज़्यादा सर्दी खांसी बुखार रहता था और कैसे मैंने सबको ठीक कर दिया। मेरा प्यारा बाबू अब भगवान की दया से इसको सर्दी खांसी का प्रॉब्लम नहीं है। तो कैसे मैंने ठीक किया वो मैं बताती हूँ, लेकिन उससे पहले मैं आप सबसे यही रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि प्लीज़ क्योंकि मेरे वीडियोस ज़रूर इन्फॉर्मेटिव रहेंगे, मैं अपने एक्सपीरियंस शेयर करूँगी और उसके साथ में बहुत सारा नॉलेज भी बहुत सारी जगह से गेन करके और सबको मिला करके सबका जिस्ट ज़रूर अपने वीडियो पे लाऊंगी। तो इससे आपको ज़रूर फ़ायदा होगा, आपको और आपके रिलेटिव्स, आपके फ्रेंड्स, आपके शुभचिंतक, सबको फ़ायदा होगा। तो इसीलिए मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और आपको जैसा भी लगे मेरे वीडियो उसके बारे में ज़रूर कमेंट करें। तो चलिए अब वीडियो शुरू करते हैं। तो क्या हुआ था कि जब ये मतलब ये 1.5 ईयर का हुआ था के अराउंड के टाइम से इसको एवरी मंथ कभी मतलब सर्दी खांसी बुखार हमेशा ही होते रहता था। ऐसा हो गया था कि मतलब डॉक्टर से तो मेरी दोस्ती ही हो गई, इस टाइप का हो गया। हर वक्त जाना, और मैं बहुत सारे डॉक्टर चेंज कर करके भी देख ली, सब कुछ कर ली, पर इसे हर मंथ बुखार हो ही रहा था। तो बहुत डॉक्टर ने फिर बहुत सारे टेस्ट किए, मतलब जब 5-6 बार रेगुलर हो गया तो फिर डॉक्टर ने बहुत सारे टेस्ट भी किया, लेकिन सब कुछ नॉर्मल आया। एक ही चीज़ पता चला कि इसकी इम्यूनिटी बहुत लो हो गई है। तो ये थोड़ा खाने पीने में हमेशा से थोड़ा नखरे वाला तो था ही, तो थोड़ा कमज़ोर तो था, मैं कह सकती हूँ। और जब ये 1.5 ईयर का था तो हम लोग थोड़ा गाँव गए थे, तो वहाँ पे इसे थोड़ा सा बुखार हुआ और वहाँ पे डॉक्टर्स ने मतलब शाम को बुखार आया और रात में हमने दिखाया और वहाँ पे डॉक्टर्स ने पैरासीटामोल के साथ एंटीबायोटिक भी दे दिया। उस समय मुझे उतना पता नहीं था, हमने दे दिया और उस समय तो उसका 2-3 दिन में बुखार ठीक हो गया, लेकिन उसके बाद से हमेशा इसे सर्दी खांसी बुखार रहने लगी। तो इसके पीछे रीज़न ये है कि एंटीबायोटिक फट से नहीं देना चाहिए। यहाँ बैंगलोर में बहुत सारे अच्छे पेडियाट्रिक स्पेशलिस्ट हैं और यहाँ पे मैं देखती हूँ
कि यदि आपके बच्चे को सर्दी खांसी बुखार हुआ तो डॉक्टर आपको हमेशा पैरासीटामोल किसी फॉर्म में और साथ में सर्दी खांसी की दवाई देंगे, लेकिन एंटीबायोटिक वो तुरंत में कभी भी नहीं देंगे। वो पहले 2-3 दिन आपको दवाई खिलाने को कहेंगे, फिर भी यदि इसका बुखार ठीक नहीं होता देन टेस्ट करेंगे, और जब टेस्ट में कुछ ऐसा आएगा तो उसके बेसिस पे वो लोग डिसाइड करेंगे कि क्या देना है। तो अभी तक तो इसे उसके बाद कभी नहीं देना पड़ा। तो इसीलिए आपके भी बच्चे को यदि सर्दी खांसी बुखार हुई है और डॉक्टर यदि एंटीबायोटिक भी दे रहा है बुखार की दवाई के साथ, तो प्लीज़ किसी दूसरे डॉक्टर से भी एक बार ज़रूर कंसल्ट कीजिए। मैं जहाँ गई थी वहाँ पे डॉक्टर्स का ये कहना है कि पैरासीटामोल तो काम ही नहीं करेगा जब तक आप एंटीबायोटिक नहीं दें। तो ऐसा नहीं होता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो इसीलिए आप लोग हमेशा इस चीज़ का ज़रूर ध्यान दीजिए। एंटीबायोटिक बच्चों के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं, दवाइयों के बहुत ज़्यादा गलत असर है। और मैं हमेशा ये सब फाइंड आउट करने की कोशिश भी करती रही कि कैसे हम इसको होम्योपैथी या हर्बल या होम रेमेडीज से सर्दी खांसी ठीक करूं। तो फिर क्या हुआ कि, और हाँ, मैं इसके जब भी इसे सर्दी खांसी बुखार हो रहा था तो ऐसा नहीं कि उस समय मैं रिसर्च नहीं कर रही थी, उस समय मैं पता कर रही थी और मैं होम्योपैथी में भी दिखाती थी इसे, आयुर्वेदिक भी कुछ कुछ दे देती थी और होम रेमेडीज भी बहुत कुछ ट्राई कर रही थी, लेकिन मैं कंसिस्टेंट नहीं थी और किसी एक पर मैं रिलाई नहीं कर रही थी। ये मैं पक्का से इतना तो जरूर समझ गई कि आपको आपके बच्चे को यदि सर्दी खांसी है तो वो 1 वीक का टाइम लेगा ही लेगा। तो इसीलिए आप परेशान मत हो, थोड़ा पेशेंस रखें। मुझे मालूम है कि ये मदर्स के लिए इतना आसान नहीं है, लेकिन आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा, है ना बाबू। तो इसलिए थोड़ा सा पेशेंस रखिए, ज़रूर से सर्दी खांसी ठीक होगी। आप अपने आप एलोपैथी पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट नहीं रहिए। शुरू में दीजिए, मेरा खुद का छोटा भाई है, बचपन में उसे बहुत ज़्यादा सर्दी खांसी रहती थी, तो उसे एलोपैथी दवाई देते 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 उसको बहुत ज़्यादा ही, उसका इंटरनल सिस्टम बहुत ही ख़राब हो गया और उसे बहुत प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ी। तो इसीलिए ठीक है, अभी यदि आप दे रहे हैं तो दीजिए, लेकिन आप धीरे धीरे स्विच कीजिए होम रेमेडीज़ पे और उसे परमानेंट सोल्यूशन दीजिए। क्या होता है कि यदि आप एलोपैथी दवाई देते हैं तो उसका कफ सूख जाता है। मैं यहाँ पे देखती हूँ जो पेरेंट्स अपने बच्चों को हमेशा एलोपैथी दवाई दे रहे हैं सर्दी खांसी में, उन्हें रेगुलरली हो रहा है, रेगुलरली सर्दी खांसी हो रहा है और बुखार भी हो जाता है। सर्दी खांसी हुआ और बुखार भी हो जाएगा। तो इसीलिए एलोपैथी जो है वो कफ को सुखा देता है। आपका फोकस ये होना चाहिए आप किसी न किसी तरीके से उस कफ को निकालिए। तो अब मैं बहुत ज़्यादा बात तो हो गया, तो अब मैं बताती हूँ कि मैंने क्या क्या किया उस समय में। तो लास्ट टाइम अराउंड 6 मंथ पहले इसको फिर से सर्दी खांसी हुई, मौसम चेंज हुआ और सर्दी खांसी हो गई, तो और बुखार भी हुआ। तो उसके बाद मैंने सोचा कि इस बार मैं होम रेमेडीज़ ही ट्राई करूँगी। बुखार इसका मैंने 2 दिन इसको पैरासीटामोल दिया, उसके बाद इसको बुखार नहीं आया। उसके बाद सर्दी खांसी छूटने में टाइम लगता है, तो मैंने उसके बाद कोई और दवाई नहीं दी, मैंने होम रेमेडीज़ पे पूरा फोकस किया, मैंने एलोपैथी पूरा बंद किया। मेरे होम रेमेडीज़ में सारी चीज़ें आपको घर पे ही मिलेंगी, लेकिन 2 चीज़ें मार्केट से भी लानी पड़ेंगी। वो है पतंजलि का गोमूत्र का अर्क और श्याम तुलसी का अर्क। यहाँ मेरे घर के सामने में श्याम तुलसी का अर्क श्री श्री रविशंकर जी का अवेलेबल था, तो मैंने वही दे दिया। आपको जो मिले, इसको शूट किया और इससे फ़ायदा हुआ, आप वो भी ट्राई कर सकते हैं, या पतंजलि का भी यदि तुलसी का अर्क मिले तो वो भी ले सकते हैं। तो दोनों में से जो मिले, तुलसी का अर्क और गोमूत्र का अर्क, ये 2 चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मेरा जो रूटीन था वो मैं बताती हूँ। जब ये सबसे पहले सुबह सुबह उठता था तो उठते के साथ बिना मुँह धोए बेड पे ही मैं इसे सुसुम पानी में आधा ढक्कन, वही जो गोमूत्र का अर्क का जो बॉटल है उसी से आधा ढक्कन गोमूत्र का अर्क और 10 बूंद तुलसी का अर्क का, सबसे पहले मैं इसको गोमूत्र और तुलसी का अर्क सुसुम पानी में मिला करके बेड में उठते के साथ देती थी। उसके बाद यदि धूप निकला है तो मैं इसे छत पे लेके चली जाती थी और वहाँ पे सरसों का तेल जिसमें कि लहसुन और अजवाइन को डाल करके पकाया हुआ है उसे सुसुम करके और उसे लगाती थी इसे, और इसे धूप में रखती थी। और फिर मैं इसे एक जूस देती थी, जो कि मैं बहुत लोगों से पता करके और ये पता की तो बनाई थी। तो उसके लिए आपको चाहिए कपूरवली का पत्ता। कपूरवली का पत्ता साउथ इंडिया में हर किसी के घर में मिलता है, नॉर्थ में भी मिलेगा, आप यदि पता कीजिए। तो कपूरवली का पत्ता, जिसका हिंदी में अजवाइन का पत्ता बोलते हैं, तो कपूरवली का पत्ता, तुलसी का पत्ता, अदरक और गोलकी, इसको अच्छे से पत्थर में चूर करके, पत्थर का खल में चूर करके, और मैं उसमें हनी मिला करके और इसको पिला देती थी, पी लेता था मेरा प्यारा सा बच्चा।
थोड़ा सा बच्चे को समझाना पड़ेगा, इंजेक्शन से बचने के लिए पीना पड़ता है। वो मैं इसको पिला देती थी। और उसके बाद फिर अच्छे से नॉर्मल नाश्ता वास्ता करके और उसको बाबा रामदेव का कफ सिरप जो है वो देती थी। उसके बाद फिर दोपहर में इसे फिर खाना खाने के बाद बाबा रामदेव का कफ सिरप। शाम दोपहर में जब ये मतलब 3-4 बजे सो के उठता था दोपहर में, तो फिर से वही मैं इसे तुलसी के अर्क और गोमूत्र के अर्क को सुसुम पानी मिला के अगेन बेड पर इसे पिला देती थी। और फिर इसे वही जूस बना करके कपूरवली का पत्ता, तुलसी का पत्ता, अदरक और गोलकी पेपर, ये सबको अच्छे से चूर करके और उसको जूस निकाल के और उसको हनी में मिला करके इसको पिला देती थी। रात में फिर से मैं इसे रात में सिर्फ मैं इसे कफ सिरप बाबा रामदेव का जो हर्बल वाला है, आयुर्वेदिक सरस्वरी करके नाम है, सुरस्वरी, वो इसे पिला देती थी। स्टीम बाथ, क्योंकि हमें कफ निकालना है तो उसके लिए स्टीम बाथ बहुत इंपॉर्टेंट है। स्टीम बाथ के लिए आप क्या करिए, यदि आपके घर में गीज़र है तो गीज़र को अच्छे से ऑन करके थोड़ी देर रह दीजिए, पानी अच्छे से गर्म हो जाएगा। मतलब अपने बच्चे को लेकर बाथरूम में जाइए और वहाँ पे जहाँ गीज़र का पानी का आता है उससे दूर खड़े होकर के मतलब पानी से का जहाँ पे गिरेगा, पानी की छींटे जहाँ आएंगी वहाँ से दूर खड़े हो जाइए और गीज़र को चालू और पानी चालू कर नल चालू कर दीजिए। नल चालू कर देंगे तो पूरा पानी गिरेगा और उससे जो भाप निकलेगा उससे पूरे रूम में स्टीम भर जाएगा। तो बच्चे को उसे इनहेल करेगा और उसका खुद ही स्टीम जाएगा और जिससे कि उसका कफ ऐसे ही पिघल जाएगा। यदि आपके पास गीज़र नहीं है तो किसी कंटेनर में गर्म पानी को ले और उसे बच्चे के साथ कपड़े को लेकर के मुंह में ढक लें तो उसका जो स्टीम आएगा वो नाक में जाएगा और उससे कफ लूज होगा। क्या करें कि पानी में कुछ कुछ डाल दें, कुछ खेलने वाले की चीज़ें, और उसे दिखाइए कि ये देखो पानी में, तो वो नीचे देखेगा जिससे वो स्टीम अंदर जाएगा और स्टीम से उसका कफ पिघल जाएगा और वो कफ फिर नाक से निकल जाएगा। तो और हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि बच्चे को सिखाइए कि कैसे हम नाक से अपने कफ को निकालते हैं। तो मैंने इसको सिखाया और इसने ये अब सीख गया है और कब इसे रुमाल दे देती हूँ और ये अपना निकालता रहता है। मैं भी हेल्प करती हूँ और अपने से भी ये हल्का फुल्का निकालता है, बाकी मैं भी इसके पीछे लग लग के इसका निकालती हूँ। और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, रात में सोते समय में मैं इसे फिर से सरसों तेल जिसमें लहसुन और अजवाइन पकाया हुआ है उसे सुसुम करके और इसको तेल लगाती थी। लेकिन वो लेकर के आई, रूम को अच्छे से बंद कर लीजिए, रूम गर्म हो जाएगा क्योंकि आप गरम गरम तेल लाए हैं। उसके अलावा मैंने बचपन में देखा था कि हमारी दादी लोग अजवाइन गोईठा जलाती थी, गोबर का गोईठा, और उसमें अजवाइन डालती थी और उस अजवाइन के धुएं से बोलते थे कि कफ वगैरह ठीक होगा। तो वो सारा अरेंजमेंट तो मैं कर नहीं सकती, तो मैंने सोचा कि मैंने दूसरा तरीका निकाला। मैं क्या करती थी, पहले तो जहाँ बच्चे को सुलाना वहाँ पे रूम बंद कर दीजिए, अपने हस्बैंड को बोलिए, किसी को बोलिए उसके साथ रहने के लिए, ताकि रूम में ठंडी हवा नहीं आए, रात के समय में ठंडा हो जाता है। फिर मैं तवा गरम करती थी किचन में जा करके। जब तवा अच्छे से गरम हो गया उस पर अजवाइन डाल दीजिए। जब अजवाइन छटकने लगे, पुट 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 साउंड करने लगे, गैस को ऑफ कर दिया और झट से लेकर के रूम में आ जाइए, बेडरूम में मैं ले आती थी। तो इससे अजवाइन का पूरा धुआं रूम में हो जाता था और उससे बच्चा वो धुआं भी इनहेल कर रहा है, जो कि उसके लिए कफ के लिए बहुत अच्छा है, कफ निकालने में, कफ को लूज करने में काम आएगा। इसके अलावा क्योंकि तवा गरम होता था तो मैं क्या करती थी कि लहसुन तेल वाला, जो सरसों तेल गरम किया है लहसुन और अजवाइन वाला, उसे हाथ में लगा करके और तवा में के पास हाथ रख करके से थोड़ा मेरा हाथ गर्म हो जाता था और फिर उसे अच्छे से पूरे बॉडी में लगा देती थी। तो इससे बच्चे को अच्छी नींद भी आती थी, उसे पूरा गर्म भी लग जाता था और ओढ़ा पढ़ा के अच्छे से सुला देती थी। इससे ये होता था कि इसे अच्छे से ऐसे लगा के सुला देती थी। पहले के 2 दिन तो मुझे ज़्यादा कुछ फ़ायदा नहीं दिखा और सब लोग मुझे डांट रहे थे कि डॉक्टर के पास लेके जाओ, डॉक्टर के पास ले जाओ। पर कहीं मुझे दिल में भरोसा था कि मैं इतना कुछ कर रही हूँ, कुछ ना कुछ तो ज़रूर फ़ायदा करेगा। ये सब मैंने रूटीनली, मतलब जो मैंने बताई है मैंने डेली किया और 7 दिन तक डेली किया। पहले 2-3 दिन तक कुछ खास असर नहीं हुआ और इसका कफ और बढ़ते हुए भी लग रहा था। लेकिन मैं ये देख रही थी कि कफ इसका, क्योंकि एलोपैथी दवाई में कफ सूख जाता है तो आपको लगता है कि ठीक हो गया, इसलिए तुरंत लगता है असर हो गया, फ़ायदा हो गया। लेकिन हर्बल तरीके से या होम रेमेडीज़ करेंगे तो और ज़्यादा नाक से इसका निकलते ही रहेगा बलगम, तो ऐसा लगेगा कि अरे ठीक नहीं हो रहा, लेकिन ऐसा नहीं है। कफ लूज़ रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, तभी वो किसी नाक से निकल जाएगा। तो ऐसा ही हुआ, तीसरे चौथे दिन से इसका
कफ भी कम होना शुरू हुआ धीरे धीरे करके। और जैसे हाँ, दिन भर हर वक्त जैसे सुसुम पानी ही पिला रही थी मैं, ठंडा पानी नहीं पिला रही थी। तो ये सब करेंगे तो 100% आपका भी बच्चा का सर्दी खांसी बुखार ज़रूर ठीक हो जाएगा। आप भी मुझे तो बहुत राहत हुआ ये सब करके। उसके बाद से बहुत ज़्यादा, नहीं तो पहले हमेशा प्रॉब्लम रहता था। तो इसीलिए आप भी इन चीज़ों को फॉलो करें, या फिर कोई भी तरीका निकालें। बहुत सारे और भी होम रेमेडीज़ हैं जो आपके बच्चे को सूट करे, जो आपके लिए अवेलेबल, आपके पास अवेलेबल है, वो सब ट्राई कीजिए और अपने बच्चे को सर्दी खांसी से मुक्ति दिलाइए, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम करता है और लॉन्ग टर्म में और ज़्यादा प्रॉब्लम होते रहेगा। बच्चे का हेल्थ गेन नहीं होगा, बच्चे का हाइट गेन नहीं होगा, वेट गेन नहीं होगा, और आप भी इसी में परेशान रहेंगी। इसलिए थोड़ा सा समय निकाल करके और किसी भी हर्बल तरीके से इसके अपने बच्चों की सर्दी खांसी को ध्यान दीजिए, ठीक कीजिए। यदि फिर भी नहीं होता तो आप होम्योपैथी तरीके भी ट्राई करें, लेकिन एलोपैथी पर बार बार यदि आपके बच्चों को सर्दी खांसी होती है तो एलोपैथी पर डिपेंडेंट नहीं रहें। बस आज की वीडियो में इतना ही, और बस चलते हैं, और हम लोग कल मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, कुछ और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तो आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू, बाय। रणवीर आप ही कर दीजिए बाय। बहुत ज़्यादा हम लोग परेशान रहते थे इसका, हमेशा सर्दी खांसी बुखार। और बुखार तो ऐसा होता था ना कि 103 104 डिग्री भी चला जाएगा। टेंट हाउस वाला तो वीडियो हम लोग बना दिए ना, देखिए आप लोग को बता रहे। टेंट हाउस वाला वीडियो भी आप लोग ज़रूर देखिएगा मेरे चैनल पे जाकर के। हम लोग दोनों ने मिलकर के टेंट हाउस असेंबल किया है, और कैसे हम दोनों ने खूब मस्ती करी है, खूब एंजॉय किया है ना बाबू। तो आप बोल दीजिए कि आप लोग भी हमारे टेंट हाउस का वीडियो भी देख लीजिएगा, और संडे को आप भी ऐसी टेंट हाउस असेंबल कर सकते हैं, ठीक है। ओके, बाय बाय एवरीवन। चलिए।